नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम। मेरा नाम है आदि। आज हम बताने वाले हैं आपको कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में। दोस्तों ये ड्राई कफ के लिए बहुत ही बेस्ट सिरप है। रिजल्ट इसका बहुत ही अच्छा है। कोल्ड के लिए बहुत अच्छा है। दोस्तों फाइजर कंपनी इसको मैन्युफैक्चरिंग करती है और कोडिन फ्री है सिरप और अल्कोहल फ्री है। दोस्तों बात करते हैं 155 रुपये को मार्केट में बहुत अच्छे से मिल जाता है। दोस्तों इसमें डेक्स्ट्रोमेथ्रोफोन होता है 10 मिलीग्राम और दोस्तों हाइड्रोब्रोमाइड मिल जाती है, जिससे आपको नींद आने का थोड़ा बहुत चांस आ सकता है। और दोस्तों क्लोरोफेनामिन मिल जाती है, जो एंटी हिस्टामिन ग्रुप का एक मेडिसिन है क्लोरोफेनामिन। दोस्तों ये आपको मिल जाता है बहुत अच्छे से। और दोस्तों सिरप को लेना है, सिरप की डोज बता देते हैं आपको। 5 ml सुबह, 5 ml शाम। इसके ऊपर पानी नहीं पीना है। वीडियो अच्छी लगी तो थैंक यू सो मच। चैनल को सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू।